everyone, welcome or welcome back to my YouTube channel. In today's video, I'm taking you through my life. It's a working day in my life wherein I'll be going to the gym, shooting, attending event. So that is what I'm gonna do the entire day. I have just woken up. I've got myself my coffee. This is black coffee. I've recently switched to black coffee. Isse pehle main normal coffee peeti thi, but this is more healthier. I'm gonna sit a little bit with my journal. So this is something I do every morning. I try to do every morning at least. I sit down and just write things in my journal, and this is something that keeps me motivated. So that's what I'm gonna do. Guys, hi. So I'm catching you guys after almost 2 hours or maybe more. I went to the gym. I did my breakfast, took a shower, and I have to get ready and shoot. Just give me a second. Yes, so like I was saying, I have to get ready and shoot, but before that I have some back-end work. It's Monday, so I have few invoices to raise and few follow-ups on the email. So main bhi wahi karne wali hu. I'm gonna take my time doing that and then do my hair and take you guys along. So this is also another side of being a content creator or being into the creative field, कि हमें बहुत सारा बैकएंड का काम भी होता है जो यूजुअली आप लोगों को नहीं दिखता. तो जैसे देर आर डेज वेन आई डोंट शूट एंड आई जस्ट सिट डाउन फॉर कॉन्टेंट, तो बस मैं कॉन्टेंट प्लान कर रही होती हूँ. तो उसमें से आज एक दिन है जिसमें मेरे को थोड़ा बैकएंड का काम है, थोड़ा टेक्निकल, तो वो सारा चीज़ें मैं अभी कर रही हूँ. अब मंडे है तो कुछ ई मेल्स हैं, उनको रिवर्ट करना है, इनवॉइस रेज करने हैं. इनवॉइस जिसके रेज हुए हुए हैं कितने पहले के, उनके रिमाइंडर्स लेने हैं, तो वो सब चीज़ें भी होती है. सो आई एम जस्ट डूइंग दैट एंड उसके बाद आई गेट टू द एक्चुअल वर्क ऑफ शूटिंग ऑल्सो. गाइस, आई एम बैक. My voice might be echoing a little, but I'm doing my hair. The only good thing about my washroom is ये थोड़ा सा glass में है, so I don't need any artificial lights. ये सारी natural light है. मेरे washroom की light भी on नहीं है अभी. So that's the good thing. जब मैं get ready कर रही होती हूँ मैं यहाँ कर सकती हूँ. But yeah, so I'm gonna tell you how I style my hair. This is the condition of my hair currently. मुझे बिल्कुल भी अच्छे नहीं लग रहे हैं. मैंने I think 2 days पहले set करे थे, but because of the weather it's completely gone. So I'll show you the product I use. What I'm gonna do is I'm gonna section my hair into half, and then oh by the way guys, I started with my broadcast channel on Instagram just then. Like it's been like 5 minutes. I'll attach a link to that down below. उसमें I'm gonna talk about everything, my life update, every possible thing. So this is the one from Philips. बिल्कुल भी sponsored नहीं है. I don't think I have reached that point on YouTube yet to be sponsored. But तो honest review में ये बहुत अच्छा है. This is the brush. तो मैं इससे पहले अपने सारे बाल को टेम करूँगी. And this actually works like a pressing machine. Wait, I'll show you. See if you can see up close. ये बहुत अच्छे से set कर देता है. I don't think you need a straightener on top, but मुझे थोड़ी सी poker straight look चाहिए, तो इसीलिए मैं इसके बाद थोड़ा सा straightener add कर दूँगी. But see, so it's like brush, and you see, just look at that, it's really nice. You can see a difference. Just this one, बहुत easy to use है. So this is what I do to like set my hair. And let me take you through अब आगे वाले दिन में मेरा क्या काम बचा है. जो इनवॉइसेस का काम था वो सारा मैंने कंप्लीट कर लिया. इसके बाद आई एम गोना शूट वन वीडियो फॉर लाइक अ रील फॉर माय इंस्टाग्राम. यूट्यूब में कुछ शूट नहीं करी बिकॉज मैं व्लॉग कर रही हूँ, तो वो ही एज अ पार्ट ऑफ यूट्यूब हो गया. उसके अलावा आई हैव टू गेट रेडी, वो मैं थोड़ा बहुत आप लोगों के साथ करूँगी अभी इधर ही. एंड हेड ओवर टू इवेंट, एन इवेंट. अब यू मस्ट बी थिंकिंग कौन सा इवेंट. एक अर्बनिक का इवेंट है in ambient small Vasant Kunj. If you are from Delhi NCR, you might know. तो मुझे वहीं जाना है बस. तो मैं उसी के लिए रेडी हुई हूँ. 5 o'clock का टाइम है. डेली पीपल डोंट गो अप ऑन टाइम. आई डो बट पीपल डोंट. सो आई वांट टू रीच बाय 5:30. आई हैव टू शॉप अ लिटल देयर, नॉट फॉर माई सेल्फ, मेजरली फ्यू इवेंट्स आर कमिंग, सो आई हैव टू बाई गिफ्ट्स फॉर पीपल. So that is what I'm gonna do, but I'm gonna take you guys along. Then I'm gonna meet a friend for dinner. So this is what my day looks like. It's very jam packed.
दैट इज द एग्जैक्ट रीजन कि मैं सुबह सुबह जिम चली गई थी. सो वो बहुत शॉर्ट हो गया. सो लेट मी जस्ट फिनिश दिस अप कि ऐसा दिख रहा है, यू कैन सी अ डिफरेंस एंड कम बैक टू यू. Okay, so this is what the after of my hair looks like. You see, so neat. I'm not even sure कि मैं इसे स्ट्रेटनर करूंगी अभी या नहीं. While leaving, I'll see अगर मुझे थोड़ी सी फ्रिजीनेस लगेगी, I'll just add a little bit of straightener just here to make it more poker. But you see, I have not seen any dryer, especially brush वाला work like this. So and it took me 5 to 7 minutes to do my entire hair. So I'm shooting right now, और ये मेरा बैकड्रॉप होता है यूजली सारी शूट्स में. Let me show you जो लाइटिंग होती है वो क्या कैसे होती है. So basically I stand here, तो बिल्कुल ये लाइटिंग आती है मेरे फेस पे. मैं पीछे जाती हूँ तो थोड़ी डिस्टर्ब हो जाती है. अब मैं दिखाती हूँ थोड़ा लाइटिंग सेटअप. हेयर जस्ट इन फ्रंट आई प्लेस माई कैमरा. ये मेरी लाइट है, ये मेरी एक और लाइट है, एंड ये थर्ड लाइट है. तो ये दोनों साइड पे होती है और ये बिल्कुल सेंटर में होती है. एंड बिल्कुल ऐसे ही आई शूट माई कॉन्टेंट. तो अब मैं एक रील शूट करने जा रही हूँ विच इज ऑन हाउ टू फाइंड योर करेक्ट शेड ऑफ फाउंडेशन. सो इफ यू आर इंटरेस्टेड इन वॉचिंग दैट, मैं उसको नीचे लिंक कर दूंगी, क्योंकि इस ब्लॉग से पहले वो रील लाइव हो जाएगी क्योंकि वो आज ही जा रही है ऑन करंट टाइम. सो मेरे को वो फिनिश करने दो, देन आई कैच यू बैक टू डू माई मेकअप. Okay, so I'm done shooting. I shot a video on how to choose your foundation shade. I think मैंने भी पिछली साइड में वो बताई दिया था. But this is what my base looks like. This is the correct shade of foundation, and it's really difficult सब लोगों के लिए choose करना. तो बस उसी पे है. I'm just adding a little bit of straightener here. ये भी Philips का ही है. So I think the time I started using this straightener, there is no going back. Just look at that. So I'm just gonna do this on the starting, like the बिल्कुल फेस के आगे वाले बालों पे. तो सिर्फ यहाँ पे करने से ना थोड़ा सा और प्रेजेंटेबल लगता है. बाकी पीछे के आई लेट इट बी जस्ट लाइक आई ड्रॉप माई हेयर ब्रश. बट या सो बस भी बहुत प्रेजेंटेबल लग रहा है क्योंकि अब यहाँ पर मेरी बहुत फ्रिजीनेस है. सो आई एम जस्ट एडिंग अ लिटिल बिट हियर एंड दैट्स इट. एंड आई हैव अ वाइट हेयर ऑल्सो. That used to bother me a lot, but I'm like it's okay. अब है तो है, क्या कर सकते हैं, right? So just adding in, you see ends में भी. So मैं यहाँ पे थोड़ा सा add कर रही हूँ. So this is perfect. अगर आपके पास ये brush है वो brush से भी कर सकते हो. मैंने brush में sections बहुत ज़्यादा लिए थे तो इसलिए वो लग रहा था. But आप कम कम sections लेके भी कर सकते हो. So you see थोड़ा और presentable हो गया. बस थोड़ा सा स्लीक सा हेयर स्टाइल करने का मन था. यूजुअली मैं बार पीछे कर लेती हूँ लाइक प्रॉपर स्लीक. उसका भी ट्यूटोरियल ऑलरेडी मेरे यूट्यूब पे है, मैं नीचे लिंक कर दूँगी. बट मेरे बाल इतने रफ नहीं थे, जो मेरे ऑयली बाल होते हैं ना मैं यूजुअली वो तब करती हूँ. तो अभी के लिए सही आई हैव टू डू आई मेकअप, वो अभी करते हैं. आई एम गोना जस्ट हैव माई लंच फर्स्ट. सो वो मैं दिखाती हूँ आई एम हैविंग. बस इसको अच्छे से ब्लेंड कर देंगे. दैट्स इट. सी कितना प्रेजेंटेबल हो गया. इफ यू वांट यू कैन ऐड अ लिटिल बिट ऑफ सीरम आल्सो. सो हम वो भी ऐड कर देते हैं थोड़ा सा. सो आई एम गोना ऐड माय सीरम व्हिच इज कैप्ट हियर. दिस इज फ्रॉम स्ट्रीक्स प्रोफेशनल. थोड़ा सा हाफ अ पंप मेरे को यहाँ पे लगाने हैं वो ज़्यादा, ताकि जो फ्रिजीनेस है वो नॉर्मल हो जाए. मेरे बाल इतने ऑयली नहीं है तो मेरे को सिरम लगाने में समटाइम पीपल आर स्केर्ड कि सिरम लगाने से रफ बिल्कुल ऑयली हो जाएंगे. बट मेरे बाल थोड़े ड्राई साइड पे हैं. सो आई डोंट नीड टू वरी अबाउट इट. लुक एट दैट. कैन यू टेल आई हैव स्टाइल्ड दिस हेयर एट होम. लाइक दिस इज परफेक्ट, एग्जैक्टली व्हाट आई वाज लुकिंग फॉर. एंड दैट्स इट. लेट्स हैव लंच नाउ. ओके, सो आई जस्ट सैट डाउन फॉर लंच. बट बिफोर दैट कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत काम आता ही रहता है. एंड आई लव माई मेकअप इन नेचुरल लाइट. बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत ग्लोई लग रहा है. तो मेरे को आज की जो वीडियो है वो अपने एडिटर को भेजनी है फॉर एडिटिंग, ताकि शाम तक वो एडिट हो जाए. तो मैं बस वो ड्राइव पे अपलोड कर रही हूँ. सो जो मैं कैमरा यूज़ करती हूँ उससे बहुत ईजिली फ़ोन में आ जाता है सब कुछ. सो यू सी आई एम जस्ट टेकिंग द डेटा हेयर. सेलेक्ट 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 एंड अपलोड.
तो वो सब अपलोड हो गया. मैं बस इसे स्लिक देख के उनको दे दूंगी ये. एंड टिल द टाइम दिस इज अपलोडिंग आई एम गोना हैव माय लंच. तो मैं लंच क्यों कर रही हूँ घर पे और तो मैं इवेंट पे जा रही हूँ बिकॉज मैं वहाँ जाके कुछ गंदा नहीं खाना चाहती, हेल्दी खाना चाहती हूँ. तो मैं घर से ही खाना खा के जा रही हूँ सो दैट आई एम फुल एंड आई डोंट ईट एनीथिंग अनहेल्दी बिकॉज डिनर में तो कुछ ना कुछ खा ही लूंगी मैं. सो लेट्स गो. दिस इज व्हाट माय लंच लुक्स लाइक. सुपर सिंपल. ऑडली आई डोंट नो हाउ मेनी पीपल लाइक इट बट आई लव भरता एंड दिस इज नॉर्मल रोटी एंड या दिस इज माई नील्स बिकॉज आई रिसेंटली गॉट देम डन. So let me just quickly enjoy my food and get back to you while getting ready or in the cab because I'm late now. So this is what my outfit looks like. I went for a floral dress with a white bag, some cat eye sunglasses. I've also added a blue liner which I'll be able to show you and a new heels. So I'm getting late now. Let's just head to the event. Come. Behind your back. Over to you. Hi everyone. Thank you so much for coming here. I would like to take you through what this rebranding is about. Yeah. I'll take you through what is this rebranding about and I vlogged a little at the event. Event पे इतना music था because of copyright and all. मैं ज़्यादा vlog नहीं कर पाई. But I'm back home. It's 11. I had dinner and I came home. I'm super super tired. Event इतना late शुरू हुआ कि I couldn't really shop also which I had to do. So that was about it. My day. This was a very hectic day today. So I'm gonna see you super soon in my next vlog. Don't forget to like, share and subscribe to my channel. Again, I'm repeating myself that this is something very new to me. So कुछ भी अगर आपको लगे I can improve, कुछ भी आपको लगे मुझे add करना चाहिए या और करना चाहिए तो please without any hesitate comment section में बता देना. I will take that as a feedback from you guys. And I will see you in my next video. Till then, bye, take care.